नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग को नहीं एबे आसला एक बड़ खबर। लघुचाप प्रभाव में ओडिशा रे बन्या स्थिति सृष्टि। आज 4 जिला को रेड अलर्ट जारी। तेबे कौन रही अपडेट टी जानिबा संपूर्ण डिटेल्स से वीडियो को शेष जाए देखा सहित आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दियंतु जहाद्वारा एभली नुआ नुआ वीडियो आपण सर्वप्रथमे देखा पाई परिबे। तेबे चलंतु डेरी न करी वीडियो को स्टार्ट करिबा। राज्य रे एबे सक्रिय रही मौसुमी उपर मुंडरे लगाण वर्षा फल उत्तर ओडिशा रे बन्या स्थिति सृष्टि होईची। घूर्णिबलय प्रभाव में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होईची। एने सोमवार जुलाई 7 तारिख में 4 जिला रेड अलर्ट जारी करा जायथिबा बेले 13 जिला ऑरेंज अलर्ट और 9 जिले में प्रबल वर्षा हेबा नै येलो अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। रेड अलर्ट जारी करा जायथिबा 4 जिला हेउची मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, संबलपुर। सेहीपरि ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायथिबा 13 जिला हेउची देवगढ़, अनुगुल, बौद्ध, झारसुगुड़ा, बरगढ़, सोनपुर, कलाहांडी, कंधमाल, बलांगीर, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर। येलो अलर्ट जारी करा जायथिबा 9 जिला मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, रायगड़ा, नुआपड़ा, नयगड़ा, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर। अलर्ट जारी होइतिबा जिल्ला रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा और 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। सेपटे समुद्र अशांत रहिबो। एने मत्स्यजीवी को समुद्र को न जिबा पई परामर्श दिया जायछि। सेपटे राज्यर विभिन्न स्थान में भयंकर बन्या परिस्थिति देखा मिली। एकाधिक परिवार पानी घेर रही। 12 तारिख पर्यंत सारा राज्य में वर्षा प्रभाव लगी रहिबो। उत्तर पश्चिम ओडिशार केतक जिल्ला रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे दर्शक बंधु यह पाणीपाग को नहीं संपूर्ण डिटेल्स जहाँ आपण मैंने वीडियो जाना पाइले। वीडियो भल लगी गोटे लाइक करदे। आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखर थिबा घंटी चिन्ह को दबाई देबे।